क्या आपको पता है इस ढोलक को कैसे और कितनी मेहनत से बनाया जाता है? अगर नहीं पता तो चलिए देखते हैं। इसके लिए सबसे पहले मजबूत लकड़ी को लाया जाता है। उसके बाद इसकी ढोलक के साइज में कटाई की जाती है। फिर इस लकड़ी को ऊपर से छीलकर बाहर से ढोलक का आकार दिया जाता है। लकड़ी को बाहर से ढोलक का आकार देने के बाद इसे धीरे धीरे अंदर से खोखला करना शुरू किया जाता है ताकि अंदर गूंज बन सके। अब इस ढोलक की बाहर और अंदर से अच्छी तरह घिसाई की जाती है। फिर इसके ऊपर कलर और पॉलिश की जाती है। उसके बाद इसके दोनों तरफ चमड़ा लगाया जाएगा। इस चमड़े को ढोलक के साथ रस्सी से कसकर बांधा जाता है। मजबूती से रस्सी से बांधने के बाद हमारा ढोलक बनकर तैयार है।